Welcome back guys, this is Dave and you are watching All Tech D. This is Kumara K552. It's an RGB gaming mechanical keyboard और ये रेड ड्रैगन की तरफ से आता है और आज हम इसका करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दिस इज़ द बॉक्स गाइस। बॉक्स काफ़ी इट्स ओके, ख़राब नहीं है, बॉक्स का पैकेजिंग वगैरह ठीक है और आप बॉक्स का ओवरव्यू ले सकते हो। चलिए इसको जल्दी से हम लोग अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, फिर अंदर का कंटेंट्स क्या है ये देख लेते हैं इसके अंदर। अब गाइस अंदर का कंटेंट्स क्या है वो देख लेते हैं। आपको एक अलग सा छोटा सा पैकेट में आपको एक की पुलर मिलेगा, क्योंकि हालांकि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, मतलब आप इसका कीज़ वगैरह OEM सपोर्टेबल कीज़ है, आप चेंज कर सकते हो। फिर आपको एक स्विच पुलर मिलेगा, क्योंकि ये एक हॉट स्वैपेबल कीबोर्ड है, आप इसके स्विच को खोल सकते हो, अलग स्विच रिप्लेस करते हो, इसीलिए आपको ये टूल दिया गया है। फिर और आपको ऑब्वियसली आपको थोड़े बहुत बुकलेट्स एंड एक स्टिकर मिल जाता है रेड ड्रैगन वाला, और एक बुकलेट आप यूज़र मैनुअल कह सकते हो, ये मिलता है। आप इसके मदद से RGB वगैरह का सेटिंग वगैरह देख सकते हो। फिर आपका और कुछ चलिए देख लेते हैं। इसमें आई थिंक इसमें आपको स्विचेस मिलेगा। लेट मी चेक गाइस। आपको इसमें 4 एडिशनल ब्लू स्विचेस मिलता है। किसी कारण से आपका कोई भी स्विच ख़राब हो जाए तो आप आराम से इसको रिप्लेस कर सकते हो, मीन्स हॉट स्वैप कर सकते हो इसको। फिर हम आ जाते हैं कीबोर्ड पे। गाइस कीबोर्ड तो काफ़ी भारी है गाइस, एंड इसका बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, फिनिशिंग बहुत अच्छा है। जैसे मेरा एक CBG के 18 फायरफ्लाई वाला कीबोर्ड है, उसका फिनिशिंग इतना ठीक नहीं है, इसका एजेस वगैरह परफेक्टली दिया गया है गाइस। ये मतलब बहुत अच्छे से फिनिश किया गया है कीबोर्ड, ऐसा लग रहा है। कीबोर्ड के बॉडी और बिल्ड क्वालिटी वगैरह में हम लोग जाएंगे फिर से। अब गाइस केबल के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। केबल का क्वालिटी इज़ गुड और केबल का जो कनेक्टर है गोल्ड प्लेटेड है, जिसके कारण रस्ट नहीं पड़ता है। और केबल हालांकि ब्रेडेड नहीं है, मगर क्वालिटी के मामले में आपको कोई तकलीफ नहीं होने वाला है। केबल का लेंथ भी काफ़ी बढ़िया है और मेरे हिसाब से लेंथ इज़ इनफ, आपका काम चल जाएगा इससे। और इसका जो बिल्ड क्वालिटी है, बैक इसका प्लास्टिक का बना हुआ है, इट्स अ गुड क्वालिटी ऑफ प्लास्टिक। और हाइट आप कीबोर्ड का एडजस्ट कर सकते हो, 2 क्लिप के मदद से दोनों साइड में दिया गया है। और इसका जो फ्रंट है, फ्रंट का जो बेस प्लेट है कीबोर्ड का, वो फुल मेटल का बना गया है, जिसके कारण कीबोर्ड काफ़ी भारी हो जाता है। तो बिल्ड में आपको कोई कंप्लेन नहीं मिलने वाला है इसके बिल्ड क्वालिटी के ऊपर। अब हम बात कर लेते हैं स्विचेस एंड की कैप्स के रिगार्डिंग। ये ब्लू स्विचेस के साथ आता है और हॉट स्वैपेबल है, और ये स्विचेस रेड ड्रैगन खुद बनाता है, ये ना ही गेटरॉन या आउटेमो कोई भी अलग ब्रांड का नहीं है, रेड ड्रैगन का खुद है। और ये 2 पिन की इसके साथ आता है, आप इसको आराम से कोई भी 2 पिन रेड, ब्लू, येलो स्विचेस के साथ रिप्लेस कर सकते हो, मगर ये 3 पिन या 5 पिन सपोर्ट नहीं करेगा। और जो स्विच पुलर जो के मदद से आप इसके स्विच को रिप्लेस कर सकते हो। और इसका जो की कैप्स है ABS प्लास्टिक का बना हुआ है और ये डबल शॉट है, जिसके कारण ये लंबे समय तक फेड नहीं होगा इसका कलर। मगर इसका जो फॉन्ट है कीज़ का, ये मुझे काफ़ी पसंद नहीं है। अब गाइज़ ये एक RGB कीबोर्ड है, आपको डिफरेंट RGB मोड्स मिल जाता है। आप फंक्शन की एंड डिफरेंट इंसर्ट होम अलग अलग की के मदद से आप इसके RGB को कंट्रोल कर सकते हो। मैक्रोस वगैरह सपोर्ट करता है, इवन सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी है इसमें, मगर आई डोंट नो ये सॉफ्टवेयर मैंने इंस्टॉल किया डिटेक्ट क्यों नहीं कर रहा था। इधर मेरे इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम था या मैं ही कुछ गलती कर रहा था। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप सॉफ्टवेयर के मदद से इसके RGBs वगैरह को, मैक्रोस वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो। हालांकि बहुत सारे ऑप्शंस नहीं है इसके जो मतलब सॉफ्टवेयर है। जैसे कि मेरा फायरफ्लाई का कीबोर्ड का सॉफ्टवेयर में बहुत ज़्यादा ऑप्शंस है और डे आफ्टर डे उसमें ऑप्शंस दिया जा रहा है, तो इसमें आपको बहुत सारा ऑप्शंस नहीं मिलेगा। और जो इसका RGB का क्वालिटी है वो ठीक है, ब्राइटनेस इज़ ओके, बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, बहुत कम भी नहीं है। अब मैं थोड़ा लाइट ऑफ करने से आपको पता चलेगा। क्वालिटी इज़ ओके, मगर ज़्यादा लाइट में आपको RGB दिखेगा नहीं।
आप देख सकते हो, मैं डिफरेंट इफ़ेक्ट्स डाल के आपको दिखाता हूँ। गाइस ये कीबोर्ड ब्लू स्विच के साथ आता है। ऑब्वियसली इसका साउंड थोड़ा ज़्यादा होगा इन कंपेयर टू अदर स्विचेस। मैं नॉर्मली रेड स्विच प्रीफर करता हूँ। और बजट कीबोर्ड में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है लंबे स्विचेस में, जहाँ में स्टेबलाइज़र लगा होता है, स्पेशली स्पेस बार, उसका साउंड बहुत ही बुरा होता है। मगर इस कीबोर्ड में आपको उतने बुरे लेवल का नहीं मिलेगा। मेरे हिसाब से सारा स्विचेस का साउंड बहुत ही इवन है। आपको मैं एक अनएडिटेड रॉ साउंड सैंपल सुनाऊंगा, आप खुद डिसाइड कर सकते हो। सो गाइज आज के लिए इतना ही था। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे बाकी सारे वीडियोस को भी लाइक एंड शेयर कीजिए।